Good afternoon, kids. Good afternoon. How are you? Hope you all are doing good. And Devit, what are you doing? I can see you. Sit properly. Okay. So, kids, let's start our class with welcome song. All right, let's start. We welcome you to school today. School today, school today, we welcome you to school today. Please come and play. We are glad to have you here today. Here today, here today, we are glad to have you here today. Yes, it's a special day. Welcome everyone. Welcome to this new and beautiful day. All right, now we'll sing God's love together. Come on, let's start. God's love, it's so wonderful. God's love, it's so wonderful. God's love, it's so wonderful. So wonderful love. So wonderful love. So high, we can't get over it. So high, we can't get over it. So deep, we can't get under it. So deep, we can't get under it. So wide, we can't get around it. So wide, we can't get around it. So wonderful love. So wonderful love. Okay, kids. Kids, now let's talk about the day and the date. Okay, so, yes, so today the day is Friday. What is the day today? Today is Friday. Today is Friday and the date is 30th July 2021. Which month is going on? July. Which month is going on? July. Okay. Now tell me how many months, how many days are there in a week? Ek week mein kitne days hote hain? There are 7 days. 7 days in a week. So let's say together. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Sunday is a holiday. Yes. Now, tell me, how many months are there in a year? Ek saal mein kitne months hote hain? There are 12 months. There are 12 months in a year. Okay, let's say January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Okay, so kids, now get your Hindi copy. Now first we'll do our Hindi work. Okay, come on, get your Hindi copy. And write down today's date. Get your Hindi copy and write down today's date, 30-7-2021. 30-7-2021.
अच्छा तो इन हिंदी वी आर गोइंग, यस इन हिंदी वी आर गोइंग टू लर्न अ न्यू अक्षर टुडे. सो बट बिफोर डूइंग दैट हम क्या करते हैं, फर्स्ट वी रिवाइज ऑल द अक्षर्स. सबसे पहले हम सारे अक्षर्स को रिवाइज करते हैं. तो आफ्टर राइटिंग द डेट काइंडली पे अटेंशन हियर. चलो कम ऑन से विथ मैम. क का से कमल. देन ख ख से खरगोश. देन ग ग से गमला. से कम ऑन एवरीवन, रिवीजन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम आएगी ऑन इन रिकॉग्नाइजिंग द अक्षर. देन घ घ से घर और अणा. अणा है खाली, बजाओ ताली. देन आफ्टर अणा च च से चम्मच. देन छ से छाता. आफ्टर छ ज से जग. देन झ से झंडा एंड निया. निया है खाली, बजाओ ताली. नाउ द नेक्स्ट वन इज ट. ट से टमाटर. ट से टमाटर. देन ठ से ठठेरा. ठ से ठठेरा. देन ड से ओके. सो ठ से ठठेरा वी हैव रिटन. सो टुडे वी आर गोइंग टू राइट अ न्यू अक्षर. That is da se damru. One standing line, C inverted C and tail upar tak, and sleeping line da se damru. Kaun sa akshar hai ye? Da se damru. अक्षर ड, ये कौन सा अक्षर है? ड. ड से डमरू. ड से डंडा. ड से डमरू. ड से डंडा. ड से डमरू.
ड से डमरू, ड से डंडा। अक्षर ड। नाउ किड्स, गेट योर अवेयरनेस स्किल बुक एंड ओपन पेज नंबर 8। सो आई एम राइटिंग द बुक नेम इन द पेज नंबर इन द चैट बॉक्स। ओके, यू आर okay. So I'm writing the book name and the page number in the chat box. Awareness skill book page number 8. Okay, in case of any problem, any doubt, kindly you check your chat box. I have written the book name and the page number in the chat box only. Okay, so kids, in this, you just open page number 8. Dekho, a house has many rooms. My house. House means mera ghar, my house. So, in everyone's house, all the houses are different. All of your houses are different. Hum sabke ghar alag alag hain. But there are common rooms in a house, jo sabke ghar mein hote hain. Hai na? ऐसे कॉमन रूम्स होते हैं एक घर में जो सबके घर में होते हैं, ठीक है, भले ही वो छोटा हो या बड़ा हो. तो लुक, द फर्स्ट वन इज लिविंग रूम. लिविंग रूम, लिविंग रूम इज द रूम वेयर यू वेलकम योर गेस्ट. लिविंग रूम, लिविंग रूम आपका घर का वो हिस्सा होता है जब कहीं अगर गेस्ट आए तो आप उसे वहां पर बिठाओ. कभी ऐसा होता है कि कोई गेस्ट आया और हम उसे डायरेक्ट बेडरूम में ले गए या डायरेक्ट किचन में ले गए? कभी करते हैं हम ऐसा? नो, वी नेवर डू दिस. सो लिविंग रूम, लिविंग रूम इज द प्लेस वेयर यू वेलकम योर गेस्ट. अगर कोई गेस्ट आपके घर पर आता है तो आप उसे कहाँ बिठाओगे? लिविंग रूम, जहां पर सोफा होगा, टीवी होगी. That is living room. Okay. The next one is bedroom. So bedroom भी सबके घर में होता है, जहां पर हम रात को सोते हैं. That is a bedroom. जहां पर bed होगा. When where we sleep at night. Bedroom. कभी ऐसा होता है कि हमको नींद आ रही है कि चलो हम किचन में सो जाएं? ऐसा होता है या लिविंग रूम में सो गए? नो, वी गो एंड स्लीप इन बेडरूम. सो ये जो रूम्स होते हैं ये सब घरों में होते हैं, वेदर इट इज अ स्मॉल हाउस और अ बिग हाउस. ठीक है, द नेक्स्ट वन इज किचन. दिस तो यू ऑल नो, किचन वेयर योर मम्मी प्रिपेयर मील फॉर यू, वेयर शी कुक्स फूड फॉर यू, जहां पर मम्मा खाना बनाती हैं, दैट इज अ किचन. यस, अच्छा मुझे बताओ कभी आपने ऐसा देखा है कि किसी के घर पे किचन नहीं है एंड वो बेडरूम में अपना खाना बना रहा है? ऐसा होता है? नो, एवरीवन हैव अ किचन इन देयर हाउस.
भले ही वो स्मॉल हो और बिग हो, दैट इज अ डिफरेंट थिंग. ठीक है, जैसे मैंने आपसे कहा कि ऑल द हाउसेज आर डिफरेंट, हम सबके घर एक दूसरे से अलग हैं. सम आर बिग, सम हैव स्मॉल, बट जो ये रूम्स हैं ये सबके घर में होंगे. डाइनिंग रूम, सॉरी लिविंग रूम, बेडरूम, किचन, है ना. किचन इज द प्लेस वेयर योर मदर कुक्स फूड फॉर यू. ओके, द नेक्स्ट वन इज बाथरूम. बाथरूम पता है ना क्या होता है, वेयर वी टेक बाथ. बाथरूम होता है कि नहीं, कोई ऐसा है जिसके घर पे बाथरूम नहीं है? नो, नो वन इज देयर. सबके घर में बाथरूम होते हैं. तो सॉरी, सो दीज आर द फोर टाइप्स ऑफ रूम विच एवरी वन हैज इन देयर हाउस. ठीक है, ये जो फोर रूम्स हैं ये सबके घर में होते हैं, भले ही वो घर स्मॉल हो, भले ही वो घर बिग हो. जस्ट अ मिनट किड्स, तो आपको समझ में आया, रूम्स इन आवर हाउस, लिविंग रूम वेयर यू वेलकम योर गेस्ट, बेडरूम वेयर यू गो टू स्लीप, किचन वेयर योर मदर कुक्स फूड फॉर यू, एंड बाथरूम वेयर वी टेक बाथ. ओके, नाउ किड्स कम टू नेक्स्ट पेज. देयर इज वन मैच द फॉलोइंग गिवन. लुक, देयर आर सम पिक्चर्स गिवन, सो यू हैव टू मैच द थिंग विद द करेक्ट रूम. यहाँ पर कुछ थिंग्स की पिक्चर दी है एंड देयर आर द पिक्चर्स ऑफ रूम. तो कौन सी चीज किस रूम में होती है, आपको उसे मैच करना है. Come on. So, start. So the first one is bed. Bed कौन से रूम में होता है? Where we keep bed? In the bedroom. So match the bed with bedroom. You have to match the bed with bedroom. Then the next one is sofa. Where we keep sofa? We keep sofa in living room where we welcome our guest. Then the next is washroom, wash basin. The first is wash basin. तो दिस बेसिन ये कहाँ होता है? इट इज इन द बाथरूम. तो मैच इट. एंड द लास्ट वन इज मिक्सर ग्राइंडर. सो ग्राइंडर कहाँ होता है? किचन में, बेडरूम में, वेयर? यस, इट इज इन द किचन. सो मैच इट. All right. Yes, Pihu. Wait.